देखिए दोस्तों, कविता बोलती मेरी तबीयत खराब है। कैसे संतरा देना चबाए जा रही है और ठंड का मौसम आ गया है, फिर भी जने संतरा खा रही है, सर्दी खांसी हो रही है, फिर भी देख लीजिए। अरे मत खा, बीमार हो जाएगी और भी। देखो समझ ही नहीं पड़ रही है। हमको अच्छा लगता है। अच्छा लगता तो जबरदस्ती का बीमार होना जरूरी है? हाँ बता, बेफिजूल का काम कर रही है। मम्मी मेरा भी ले ले। अरे मत खा कविता। बंद करो बाबा। बंद क्या करेंगे? अब पब्लिक को आपको तुम्हें दिखाना पड़ेगा ना कि देखो कैसे, ये देखो खांसी कर रही है, अब फिर भी जो है ना संतरे खाए जा रहे हैं। देखो शाम के टाइम में रात का 8 बज रहा है, ये देखो। अरे मत खा नैना मम्मी, मत खा। कविता सुन ले मेरी बात, मत खा। एक ही तो रखा था उसी। देखो आवाज भी नहीं निकल रही है, फिर भी जो है कैसे खाई जा रही है। देखो डब डब का दे रही है। देखिए अब फिर कहेगी क्या, देखिए हमको जो है ना तबीयत खराब हो गया तो दवाई ला के नहीं देते हैं, तो ये नहीं करते हैं, तो वो नहीं करते हैं। देख लीजिए, देखिए वो बच्चे से भी मांग रही है। देखो ये देखो, ये देखो, ये डब से डालेगे मुंह में। ये देखो, देखो उसका रस चूस रही ना। देख लीजिए खा रही है बस। कैसे खा रही है, दबा डब को दे रही है। देख लो, ये देख लीजिए कैसे खा रही है। मना कर रहा हूँ फिर उसके बाद नहीं मान रही है। देखिए मेरा भी छीन तो। देखिए बच्चे का भी छीन करके खा गई है। बताओ बस क्या कब वो मैं खा रही थी, इससे पहले वाला मेरा ही खा। देखिए कह रही है बीमार है, जबरदस्ती की बीमार हो रही है तब। ये देखिए बच्चे के ऊपर छिलका फेंक, ये देखिए मेरे ऊपर भी फेंक रही है। ये देखिए, देखिए नहीं फेंके, झूठे बोल रहा है। ये देखिए फेंकी कि नहीं फेंकी, बताइए। हाँ ये रहा, देखिए ये छिलका है, ये दिखा रहा हूं मैं आपको। ये खिलाना आपको। ये देखिए, ये अब ये कर रही है, देखिए ये खाना है। नहीं बट अब वो छिलके भी नहीं छोड़ेगी। बताइए याद दे भाई तो छिलका खेबे। अरे तो पगली, तू तो खुद ही बोली है। नहीं हम बोले ये भी खाएंगे, ये भी खिलाएंगे आपको। यही बोलिए, झूठ। देखिए ये देखिए अब जा रही है फेंकने के लिए। शर्म लगी है तो फेंकने जा रही है।